खराटे के जब बहुत ज़्यादा आते हैं तो इसका एक तरीका ये है कि रात को खाना कम खाएं। दूसरा ये कि खाना खाएं तो रात को चलें, कुछ देर चलें, खाना खा के फ़ौरन ना सो जाएं। जो खाना खा के फ़ौरन सो जाते हैं तो उसकी वजह से। और तीसरा ये कि खाना खा के पानी ना पिएं, खाना खा के फ़ौरन जो ड्रिंक पीते हैं इससे भी ये तकलीफ़ पैदा होती है। चौथा ये अमल करें कि रात को और दिन में कोशिश ये करें कि सौंफ, अजवाइन और दालचीनी, सौंफ, अजवाइन और दालचीनी का कावा बनाएं, रात को उसे पी लिया करें, दिन में उसे पी लिया करें। और इसी तरीके से जब रात को सोएं, सोने से पहले कलौंजी का तेल और इसी तरह हाफ़ टी स्पून कलौंजी का तेल और हाफ़ टी स्पून जो है शहद, उसे रात को चाटते हुए उसे सो जाएं तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ अगर फिर भी ये तकलीफ़ ज़्यादा हो तो फिर मुझे बताइएगा। इंशाअल्लाह मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह तकलीफ़ दूर हो जाएगी।